क्या आपने कभी दिन भर व्रत में सफेद खाना खाया है? तो आज मेरा व्रत है और मैं दिन भर सफेद खाना खाने वाला हूँ। शुरुआत की मैंने सफेद केले से, उसके बाद मैं पहुंच गया बर्फी खाने के लिए जो कि काफी अच्छी थी। उसके बाद मैं चला गया मिष्टी दोई खाने के लिए जो काफी मस्त लगा। अब घर आने के बाद मेरा दिमाग काम करना बंद कर गया कि मैं क्या खाऊं। फिर मेरे दिमाग में आया कि मैं बनाता हूँ साबूदाने की खीर जो कि आहा आहा। उसके बाद मैंने खाया साबूदाने का सफेद पापड़ जिसकी तो बात ही अलग थी। उसके बाद मैंने खाया सफेद सफेद आलू। उसके बाद खाया मैंने सफेद चिप्स। कमेंट करके बताइए कि नेक्स्ट चैलेंज कौन सा करूं।